नमस्कार, मैं हूं सुकृति रॉय चैटर्जी और बोल स्काई में आप सभी का स्वागत है। रमजान का पवित्र महीना शुरू हो चुका है। दुनिया भर के मुसलमान रोजा रख रहे हैं और खुद को अल्लाह की इबादत करने के लिए समर्पित कर रहे हैं। लेकिन रोजा रखते वक्त कई लोगों के मन में बहुत सारे सवाल रहते हैं, जिनमें से एक है कि रोजा में ब्रश करना सही है या नहीं, रोजा रखने के दौरान दांतों को ब्रश करना चाहिए या नहीं। रोजा रखने वाले बहुत से लोग इफ्तार तक पानी नहीं पीने के कारण सांसों की बदबू का भी अनुभव करते हैं, जिससे बचने के लिए ब्रश करने के बारे में सोचते हैं, लेकिन उनके मन में इस बात को लेकर कई तरह के सवाल रहते हैं। आइए इस वीडियो में हम आपको इसका जवाब देते हैं। रोजा रखते वक्त ऐसा कहा जाता है कि आप अगर कोई भी चीज निगल लेते हैं तो आपका रोजा टूट जाता है, लेकिन इस दौरान अपने दांतों को साफ रखने के लिए टूथपेस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं, बशर्ते आप टूथपेस्ट का जरा सा भी टुकड़ा ना निकले। लेकिन इसके बाद भी अगर आपके मन में किसी तरह का सवाल है तो आप टूथपेस्ट के जगह दातून का इस्तेमाल करें। दातून में बैक्टीरिया, एंटीफंगल, एंटीवायरल, एंटी कैरोजेनिक और एंटी प्लाक गुण होते हैं, जो आपके दांतों और ओरल हेल्थ को फ्रेश रखने में मदद करते हैं। वहीं सुबह सहरी खाने के बाद आप अपने दांतों को ज़रूर साफ करें। कुछ भी खाने के बाद सोकर उठने से मुंह से बदबू आने लगती है, जिसके कारण आपको दांत साफ करना बहुत ज़रूरी है। ऐसे में आप सहरी के तुरंत बाद अपने दांतों को ब्रश ज़रूर करें। आप रोज़ा रखने के दौरान पानी का एक भी घूंट अपने गले से नीचे उतारे बिना दिन में कई बार कुल्ला करें। ऐसा करने से आपका मुँह एक फ्रेशनेस फील करेगा, आपकी सांसों से आने वाली बदबू से भी छुटकारा मिलेगा। रोज़ा न रखने वाले वक्त में आप बहुत सारा पानी पीकर खुद को हाइड्रेटेड रखें। कैफीन और कोल्ड ड्रिंक्स के सेवन से बचें। इफ्तार और सहरी में संतुलित खाना खाने की कोशिश करें, जिसमें फैट या आर्टिफिशियल शुगर ना हो। अपनी डाइट में फल और सब्जियां ज़्यादा से ज़्यादा शामिल करें। शाम को इफ्तार के वक्त अपना रोज़ा खोलने से पहले भी आप अपने दांतों को ब्रश ज़रूर करें। ऐसा करने से आपका ओरल हेल्थ फ्रेश रहेगा और मुँह से आने वाले बदबू से भी छुटकारा मिलेगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।